बेगुनकोडोर एक छोटा सा गांव है पुरुलिया जिला में। ये एरिया अपने पहाड़ों, जंगलों और ट्राइबल एरियाज के लिए जाना जाता है। 1960 के दौर में यहाँ रेलवे लाइंस लाई गई ताकि लोगों को भारी दुनिया से जोड़ा जा सके। दिन में तो स्टेशन एकदम नॉर्मल सा लगता था, ट्रेन रुकती थी, टिकट्स बिकते थे और बच्चे खेलते थे। लेकिन जैसे ही रात होती एक अजीब सा सन्नाटा छा जाता। लोकल लोग कहने लगे कि भाई स्टेशन के पास मत जाना, वहाँ एक आत्मा भटक रही है। 1960